से पढ़ो यहाँ से हाँ हाँ पैदा होने पर बहू को खाना देना हाँ अप हाँ हाँ प्रा हाँ गांधी जी हाँ की हाँ शक्ति हाँ और प्रेरणा हाँ ये श्री राम। क्या लिखा है बताओ। ग्लोबल वार्मिंग हाँ द अर्थ हाँ cannot adapt to the fast-paced change in सर ये पढ़ना नहीं आ रहा। ECOSYTEM सिस्टम इकोसिस्टम causes due to global warming अपना ब्लैकबोर्ड लेके आओ of interest between the environment and CAPLTALLSM is Earth. It is time to take a step back that habit से पढ़ना नहीं आता। क्या नाम है आपका? शांभवी मिश्रा। कितने दिनों से ट्रेनिंग कर रही हैं आप? मेरा 10 days। चलिए अच्छा।